तुमने कभी नोटिस किया मैंगो सिर्फ गर्मी में ही क्यों मिलता है? हर फ्रूट या ट्री हर टाइम पे ग्रो क्यों नहीं करता? मैंगो सिर्फ समर में, व्हीट विंटर में, राइस मॉनसून में, ऐसा फिक्स सिस्टम क्यों? रीजन सिंपल है, प्लांट्स भी टाइम फॉलो करते हैं। उनकी ग्रोथ डिपेंड करती है सनलाइट, टेम्परेचर और वाटर पे। हर प्लांट को अलग कंडीशन चाहिए होता है। जैसे गर्मियों में आम और तरबूज ग्रो होता है क्योंकि उन्हें हीट और स्ट्रॉन्ग सनलाइट चाहिए। मॉनसून में राइस ग्रो होता है क्योंकि उसे ज्यादा पानी चाहिए होता है। विंटर में गेहूं और सरसों ग्रो होती है क्योंकि उन्हें ठंडी क्लाइमेट पसंद होती है। और स्प्रिंग में फ्लावर जैसे सनफ्लावर और मेरीगोल्ड ब्लूम करती है क्योंकि वेदर बैलेंस होता है।